नमस्कार दोस्तों, कैसे हो। हिचकी आपने सुना तो होगा, कभी आई भी होगी। जब हिचकी आती है बार बार तो कहते हैं बड़े बुजुर्ग कि कोई अपना याद कर रहा है। अगर अपना याद करे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हिचकी बार बार आए तो परेशानी भी तो बहुत है ना। क्या करे, इलाज तो कराना पड़ेगा। अब आपको एक ऐसा उपाय बताते हैं जिसको आपकी बार बार आने वाली हिचकी बंद हो जाएगी। पुदीने की 5 पत्ती लें और उसको मुंह में डालें और धीरे धीरे उसको चबाते हुए थोड़ी देर के लिए चूसें। आप ये घंटे में 2 बार करें। आप देखोगे कि कितनी भी आती हुई हिचकी आपकी रुक जाएगी। आप इसे आजमा के देखें और फायदा उठाएं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दें और शेयर जरूर कर दें ताकि औरों को भी इसका फायदा हो सके। धन्यवाद।